गाड़ी में दोस्तों कई तरीके से साउंड आ सकती हैं और कोई भी पुर्जा किस तरीके से कई तरीके से आवाज़ कर सकता है, इसको समझना थोड़ा टफ ही रहता है क्योंकि बाइक के इंजन को समझना थोड़ा मुश्किल रहता है। तो मैं आपको बताऊंगा इस बाइक में आखिर क्या आवाज़ आ रही है और किस तरीके से आवाज़ कर रही है, हम आपको बताते हैं। क्योंकि वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना ही सोचा कि हमारे कुछ भाई तो जानते ही होंगे लेकिन कुछ भाई लोग हमारे नहीं जानते हैं आखिर किस तरीके से बाइक में किस तरीके से किस चीज़ की साउंड आ रही है। तो अब जैसे जिस तरीके से इसमें साउंड आ रही है तो वो काफ़ी कुछ बताती है और ना समझ अगर जिसको नहीं है पता तो वो शायद हमारे भाई लोग कंफ्यूज रहते हैं आखिर वो किस तरीके की साउंड तो आ रही है। तो बने रहिएगा वीडियो में। सबसे पहले बाइक को कर लेते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं इसमें किस चीज़ की साउंड आ रही है और किस तरीके से आ रही है। सबसे पहले मैं बाइक को स्टार्ट कर लेता हूँ। तो मैंने बाइक को स्टार्ट कर लिया है, आप आवाज़ सुन रहे हैं दोस्तों। अब जैसे ही रेस देंगे आवाज़ कम हो जाएगी। अब जैसे ही रेस दे दी तो आवाज़ ख़त्म हो गई है दोस्तों। जैसे ही रेस कम कर रहे हैं तुरंत आवाज़ आने लग गई। तो ऐसी आवाज़ को हमारे कुछ भाई लोग काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है, कि टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है या काय की आवाज़ है, कोई रोलर आवाज़ कर रहा है या टाइमिंग चेन की गरारी कट गई है टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है। तो जी नहीं दोस्तों, मैं इसके फटाफट मैग्नेट कवर को ओपन करूँगा और आपको दिखाना चाहूँगा आखिर इसमें क्या साउंड आ रही है और किस तरीके से इसकी प्रॉब्लम का सलूशन निकालना है। तो इसके यहाँ से 10 mm के बोल्ट को 8 mm का जो बोल्ट लगा होता है दोस्तों 8 नंबर का, इसको यहाँ से ओपन करेंगे। इसके क्लच मैग्नेट कवर को यानी कि बाहर निकालेंगे। तो इसके मैग्नेट कवर को मैंने खोल दिया है। तो इसके अगर मैग्नेट को घुमाते हैं तो एक साउंड आएगी, आप सुन रहे हैं दोस्तों। तो क्या है दोस्तों, इसका मैग्नेट आवाज़ कर रहा है। अब अक्सर ये कौन सी गाड़ियों में आती है दोस्तों, जैसे KB4S चैम्पियन जो ओल्ड मॉडल है दोस्तों 100 सीसी है, स्प्लेंडर का ओल्ड मॉडल इस तरीके का। ये तो टॉप मॉडल इसको बनाया गया है, इसका ब्लैक हेड को चेंज किया गया है, बट ओल्ड मॉडल के ही मैग्नेट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो फटाफट इसके मैग्नेट को ओपन करता हूँ और दिखाता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पे है, फिर उसका सलूशन कैसे निकालना है। तो उसके लिए यहाँ पे कैंची पुलर का इस्तेमाल करेंगे और आपके पास 14 की गोटी या फिर 14 का पाना होना चाहिए। तो इस तरीके से लगाएंगे और फटाफट इसको खोलेंगे दोस्तों। इसको ओपन कर लेंगे अच्छे से, थोड़ा टाइट रहेगा दोस्तों। फटाफट इसको खोलते हैं हम अभी। तो इसके लिए हीरो होंडा का मैग्नेट पुलर का इस्तेमाल करेंगे। इसको पुलर को हमेशा यानी कि खोलने की जगह टाइट करेंगे दोस्तों। उल्टी चूड़ी की इसकी मतलब ये पुलर चलता है, मैग्नेट की उल्टी चूड़ी होती है, तो इसको खोलने की जगह टाइट करेंगे। फटाफट इसको बाहर निकालते हैं मैग्नेट को। तो मैंने इसके मैग्नेट को पूरी तरीके से खोल लिया है दोस्तों पुलर की मदद से। इसको बाहर निकालेंगे, थोड़ा टाइट है थोड़ा सा। ये रहा इसका मैग्नेट। इसके पुलर को पहले ओपन करता हूँ, अभी आपको दिखाता हूँ। तो पहले आप इसके मैग्नेट के हालात को देख लीजिए। ये पत्ती जो है दोस्तों सिर्फ इसकी मैग्नेट की यही पत्तियां आवाज़ कर रही हैं। एक ये पत्ती और हमारा एक ये पत्ती, इसकी दोनों पत्ती आमने सामने की आवाज़ कर रही हैं। बाकी ये पूरी तरीके से वाले मैग्नेट की पत्तियां फिट हैं, आप देख लीजिए ठीक से। सिर्फ इसकी 2 पत्तियां आवाज़ कर रही हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे आपको दिखाते हैं हम अभी। तो मैं आपको मैग्नेट में दिखाता हूं दोस्तों। इसकी जो पत्तियां हैं दोस्तों पूरी तरीके से ये आप देख लीजिए। एक ये वाली ये निकाल दी मैंने और दूसरी दोस्तों क्या है ये वाली, ये देख लीजिए आप। अच्छे से दिखाते हैं आपको। ये सिर्फ दोस्तों इन 2 पत्तियों की वजह से आवाज़ आ रही थी, अदर इसमें कोई आवाज़ नहीं है। अब इसका हम सलूशन बताएंगे आखिर आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, ये पत्तियां जो हैं आप कितनी भी इसको कोशिश कर लें ये चिपक नहीं पाएंगी। हमने बहुत पहले इसको नहीं कई बाइकों में किया है और हमेशा चिपका के देखा है, और इसमें भी किसी ने कोशिश की है चिपकाने की बट फिर भी नहीं रोक पाई हैं। तो ऐसे क्या करना है दोस्तों, आप चिपकाने से तो पूरी तरीके से कामयाब नहीं हो पाएगी,
तो क्या करेंगे, इन पत्तियों को हटा देते हैं, इन पत्तियों को निकाल देंगे। और उसके विषय में भी आपको बताते हैं। आपको ये फेविक्विक लेना है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ भी प्रॉब्लम का सलूशन। पत्तियों को निकाल देना है, उससे कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी। तो इसके लिए इसके फेविक्विक को ओपन करूँगा और आपको मैं बताऊँगा किस तरीके से एक अच्छा काम करना है ताकि आगे भी प्रॉब्लम ना हो। तो इसमें क्या है दोस्तों, हमारी 2 पत्तियाँ तो निकल गई हैं आमने सामने की, अब ये 2 पत्तियाँ बची हैं। तो क्या करेंगे, इसमें थोड़ा फेविक्विक का यूज़ करेंगे। जो पत्तियाँ बची हैं ये वाली, तो इनकी क्या करेंगे, जड़ों में थोड़ा फेविक्विक को भर देंगे दोस्तों इस तरीके से, ताकि भविष्य में आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। एक इस तरीके से यहाँ पे और सेम इसी तरीके से यहाँ पे, ताकि जो हमारी ये पत्तियाँ बची हैं कम से कम ये भी ना निकले। तो इसमें क्या करेंगे, फेविक्विक भर देंगे। मैं पहले इसको फेविक्विक से अच्छे से भर लेता हूँ, तभी आपको दिखाता हूँ। तो क्या है दोस्तों, इसकी मैंने अच्छे से फेविक्विक इसमें भर दिया है। जो भी हमारी ये 2 पत्तियाँ तुमने निकाल दी हैं, ये 2 आमने सामने की इसकी पत्तियाँ मैंने निकाल दी हैं दोस्तों, आपको दिखा रहा हूँ मैं। और इन वाली मैंने पत्तियों पे जो इसकी आमने सामने की बची हैं ये वाली, इसमें मैंने अच्छे से फेविक्विक भर दिया है ताकि ये पत्ती लिख लेना। तो आपको इसमें पत्तियाँ जो अगर आवाज़ कर रही हैं दोस्तों, ये वाली पत्तियाँ, तो आप इनको निकाल दीजिए, इससे कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी। ये बस थोड़ा सा क्या होता है, चिम्बक जो हमारी लगी होती है इनको थोड़ा सपोर्ट करती हैं। अब ये निकल गई हैं तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। तो सिर्फ इसमें फेविक्विक लगाते हैं इस पत्तियों में। चलिए फटाफट मैग्नेट को लगाता हूँ। फटाफट अब बाइक में मैग्नेट को लगाते हैं। पत्ती आपको नहीं लगाना है दोस्तों, सिर्फ फेविक्विक का इस्तेमाल कर लें और कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फटाफट इसको बाइक में इंस्टॉल करता हूँ और अभी आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं दोस्तों, किस तरीके से प्रॉब्लम का सलूशन यहाँ पे मिलता है। इस तरीके से मैग्नेट को अच्छे से लगा लेंगे। इसमें एक वॉशर रहेगा, ये याद रहे। और इसका 14 नंबर का नट यूज़ करेंगे। नट को थोड़ा अच्छे से चढ़ाएंगे, एक बार में नहीं कई बार में इसको चढ़ाना है, बट आराम से, क्योंकि ऊंची नीची चूड़ियाँ चढ़ जाती हैं, इसको हाथ से चढ़। तो कैची पुलर का इस्तेमाल करेंगे और इसको फटाफट टाइट कर लेंगे दोस्तों। अभी आपको साउंड सुनाते हैं कितना ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। इसको अच्छे से टाइट करेंगे। कैची पुलर होना आपके पास ज़रूरी है, उल्टा सीधा काम कोई ना करें दोस्तों। जहाँ तक हो सके पूरी तरीके से टूल्स का इस्तेमाल करें। तो मैंने पूरी तरीके से टाइट कर दिया है। मैं चाहूँगा इसके मैग्नेट कवर को भी लगा देते हैं। आपको अभी आवाज़ सुनाते हैं दोस्तों, किस तरीके से इसकी साउंड एकदम अच्छी हो जाती है। फटाफट इसको 8 की टामी से इसको टाइट कर लेते हैं और अभी स्टार्ट करते हैं बाइक और आपको इसकी साउंड सुनाते हैं। तो बाइक को मैंने कर दिया है स्टार्ट। आप आवाज़ सुन सकते हैं दोस्तों, पूरी तरीके से जिस चीज़ की वो आवाज़ आ रही थी, पत्तियाँ उसकी आवाज़ कर रही थी, तो यहाँ पे आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है और गाड़ी पूरी तरीके से साइलेंट हो गई है। तो दोस्तों जब भी ऐसी प्रॉब्लम होगी तो ओल्ड बाइक में होती हैं, जो स्प्लेंडर ओल्ड बाइक हैं या पैशन ओल्ड हैं, जो पैशन प्लस वाली, तो उनमें ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो जब भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो उससे इन पत्तियों को निकाल देना है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, आपकी बाइक की आवाज़ जो है अच्छी हो जाएगी। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल पे अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो दोस्तों ऐसी आवाज़ हमें कभी कभी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज करती है। बाकी इसमें हल्की टाइमिंग चेन की साउंड है और क्रेन के बेरिंग हल्के आवाज़ कर रहे हैं।